ब्रिज ग्लोबल हाइट नवासी सोसाइटी लोकेटेड नियर बाय दादी सती चौक सेक्टर नवासी गुड़गांव। यहाँ सोसाइटी में कंस्ट्रक्शन वर्क ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। रोड का काम रह गया है जो कि बिल्डर सबसे लास्ट में कर देगा और वह जल्दी भी हो जाता है। पेंट का कार्य चल रहा है और पुट्टी लगभग सभी टावर में कर दी गई है। सभी फ्लैट्स में अभी इंटरनल वर्क पेंडिंग है जो कि किया जा रहा है। आप सभी के लिए फ्लैट के अंदर की वीडियो 2 BHK और 3 BHK की कल हमारे इंस्टाग्राम पेज पर अपलोड कर दी जाएगी, तो कृपया करके आप हमारे इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर लीजिए और YouTube पर भी आप हमें सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपने किसी और सोसाइटी में भी कहीं इन्वेस्टमेंट की हुई है और आप ड्रोन शॉट वीडियो बनवाना चाह रहे हैं कंस्ट्रक्शन अपडेट के लिए, तो आप हमें कमेंट में लिख कर दे सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आप तक उसकी अपडेट दी जाए।